नमस्कार दोस्तों, शुरुआत करते हैं सुबह सुबह हुक्के से। और आपसे प्रभु से सबसे कामना करता हूं कि आप सभी की लाइफ अच्छी हो, चुस्त हो, मस्त हो, स्वस्थ हो। ये देखो पक्षियों की आवाज़ कितनी शानदार आ रही है, खुले गगन में कैसे घूम रहे हैं ये। तो मैं तो चाहता हूं कि आप लोग भी ऐसे ही आज़ादी से घूमें फिरें, अपनी लाइफ एंजॉय करें। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग।